देखिए दोस्तों, हमारे चंदौली ज़िले के चकिया क्षेत्र में पड़ता है एक हिडन वाटरफॉल है। बहुत कम लोग जानते हैं इसके बारे में। छान पाथर इसको बोलते हैं। बहुत ही खूबसूरत नज़ारे यहाँ के हैं, आप देख सकते हैं। फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ आप आ सकते हैं यहाँ पे।